हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरह से ऑडियो एम्पलीफायर किट को रिपेयर किया जाता है। तो अगर आपके पास कोई भी ऑडियो एम्पलीफायर किट है जो कि ख़राब हो गई है, उसको कैसे ठीक करना है, कैसे चेक करना है कि इसके अंदर क्या ख़राबी है और किस तरह से ठीक करना है, ये सारी बातें मैं इस वीडियो के ज़रिए आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा और कुछ ऐसे स्टेप्स बताऊँगा जिनको फॉलो करते हुए आप किसी भी एम्पलीफायर किट को ईजिली रिपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ मेरे पास एक ऑडियो एम्पलीफायर किट है, D1047 ट्रांजिस्टर की मोनो ऑडियो एम्पलीफायर किट है, सिंगल स्पीकर वाली, जो कि ख़राब है और इसके अंदर ट्रांजिस्टर भी एक लगा हुआ है, दूसरा नहीं लगा हुआ। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट डिटेल के साथ बताऊंगा कि कौन कौन से स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करते हुए आप किसी भी ऑडियो एम्पलीफायर किट को इजीली रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास कोई भी ऑडियो एम्पलीफायर किट है जो कि ख़राब है और काम नहीं कर रही, तो सबसे पहले तो आपने उस किट के ट्रांजिस्टर्स को चेक करना होता है। मल्टीमीटर की मदद से आप ट्रांजिस्टर्स को इजीली चेक कर सकते हैं। अगर आपको ट्रांजिस्टर चेक करने नहीं आते तो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपनी एक वीडियो का लिंक दे दिया, उस वीडियो को देखकर आप इजीली सीख सकते हैं कि ट्रांजिस्टर को मल्टीमीटर की मदद से कैसे चेक करते हैं। तो मेरे पास यहाँ जो किट है, मैं सबसे पहले इसके अंदर जो ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं इनको मल्टीमीटर की मदद से चेक करूँगा कि कोई ट्रांजिस्टर ख़राब तो नहीं है, और अगर कोई ट्रांजिस्टर ख़राब होगा तो उसको मैं रिप्लेस कर दूंगा। तो सबसे पहले मैं इस किट के ट्रांजिस्टर को टेस्ट कर लेता हूँ। तो मल्टीमीटर को मैं यहाँ डायोड के पॉइंट के ऊपर सेट करूँगा और अब मैं जल्दी से सारे ट्रांजिस्टर्स को टेस्ट कर लेता हूँ। जितने भी ट्रांजिस्टर इस किट में लगे हुए हैं, मेन ट्रांजिस्टर, छोटे ट्रांजिस्टर, सबको आपने मल्टीमीटर की मदद से टेस्ट कर लेना। तो फ्रेंड्स, मैंने इस किट के सारे ट्रांजिस्टर को चेक कर लिया। अंदर जितने भी ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं ये सारे के सारे ठीक हैं, इनके अंदर कोई भी ट्रांजिस्टर ख़राब नहीं है। अब सेकंड नंबर पर आपने दूसरे स्टेप में इसके कैपेसिटर चेक कर लेने हैं। तो कैपेसिटर जो भी ख़राब होगा वो आपको ऐसा बर्न हुआ नज़र आएगा, फूला हुआ कैपेसिटर नज़र आएगा। अगर मैं आपको ये जूम करके दिखाऊँ तो आप देख सकते हैं इसके अंदर ये वाला एक कैपेसिटर फूला हुआ है और एक ये छोटा कैपेसिटर जो है ये भी फूला हुआ है। तो इन दोनों कैपेसिटर्स को हम चेंज कर देंगे। और तीसरे नंबर पर आपने इसके अंदर जो डायोड्स लगे होते हैं इनको भी टेस्ट करना होता है। अगर आपको डायोड टेस्टिंग, ट्रांजिस्टर टेस्टिंग नहीं आती तो डिस्क्रिप्शन में मैंने दोनों वीडियोस का लिंक दे दिया है। उन वीडियोस को देखकर आप इजीली सीख सकते हैं कि डायोड्स को कैसे चेक किया जाता है, ट्रांजिस्टर को कैसे चेक किया जाता है। और जो रजिस्टर ख़राब होंगे वो भी आपको बर्न हुए हुए नज़र आ जाएंगे। और ज़ीनर डायोड और डायोड को किस तरह से चेक करते हैं, दोनों वीडियोस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ट्रांजिस्टर्स को कैसे चेक करते हैं वो भी आप उस वीडियो के ज़रिए इजीली सीख सकते हैं। तो अब मैं डायोड्स वगैरह इसके टेस्ट कर लेता हूँ। इसके अंदर मेन ये 4 डायोड लगे हुए हैं और साथ ही कुछ छोटे ज़ीनर डायोड इसके अंदर यूज़ हुए हैं, तो इनको मैं अपने मल्टीमीटर की मदद से चेक कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने इसके तमाम डायोड्स को भी टेस्ट कर लिया। इसके अंदर जितने डायोड लगे हुए हैं सारे के सारे डायोड ठीक हैं। अब ख़राबी इसमें ये आ रही है कि ये इसका कैपेसिटर ख़राब है और ये वाला भी इसका कैपेसिटर ख़राब है और कुछ कंपोनेंट्स इसमें मिसिंग है। यहाँ पर जो सप्लाई का कैपेसिटर है वो भी इसमें सोल्ड नहीं हुआ हुआ और यहाँ पर जो दूसरा मेन ट्रांजिस्टर होता है वो भी सोल्ड नहीं हुआ हुआ। तो यहाँ मेरे पास एक D1047 का ट्रांजिस्टर है, इसको मैं इसके अंदर सोल्ड करूँगा और हम इस किट को कंप्लीट टेस्ट करेंगे। तो ट्रांजिस्टर के साथ आपने हीट सिंकर भी लाजमी यूज़ करना होता है। अगर आप किट में हीट सिंकर यूज़ नहीं करते तो ट्रांजिस्टर जल जाते हैं। और ट्रांजिस्टर की बैक साइड पर आपने ये थर्मल पेस्ट यूज़ करना होता है, जिसकी वजह से ट्रांजिस्टर की सारी जो हीट होती है वो हीट सिंकर के ऊपर अच्छी तरह से ट्रांसफ़र होती है और ट्रांजिस्टर जल्दी ख़राब नहीं होते। तो मैं इन दोनों ट्रांजिस्टर्स के साथ ये पेस्ट यूज़ करूँगा। वो वाला ट्रांजिस्टर ठीक है और एक ट्रांजिस्टर मिस है, तो वहाँ पर मैं ये वाला ट्रांजिस्टर सोल्ड करूँगा। और अगर इसके प्रिंट की बात की जाए तो ये आप देख सकते हैं इसके प्रिंट भी काफ़ी हद तक ख़राब है। अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो ये आप देख सकते हैं ये यहाँ पर ट्रांजिस्टर का टांका लगना है इस पॉइंट के ऊपर, यहाँ पर, और ये जो प्रिंट है ये यहाँ पर है। तो मैं ट्रांजिस्टर की जो लेग होगी उसको ऐसे फोल्ड करके यहाँ पर सोल्ड कर दूंगा। ये तीनों जो इसके पॉइंट्स हैं यहाँ पर अब मैं ट्रांजिस्टर को सोल्ड करूँगा। और ये जो इसका प्रिंट है ये यहाँ से यहाँ पर अटैच होता है और ये भी बीच में से मिस हुआ हुआ है। तो मैं सिंपली यहाँ पर ट्रांजिस्टर का जो प्रिंट होगा उसको भी आपने देखना है। अगर कोई किट में मिस प्रिंट होता है तो वहाँ पर आप जम्पर यूज़ करके उस प्रिंट को कंप्लीट अटैच कर सकते हैं। तो अब मैं सिंपली यहाँ पर पहले ट्रांजिस्टर लगा लेता हूँ
और इस ट्रांजिस्टर के साथ भी मैं पेस्ट लगा लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, एक चीज़ का आपने ख़ास ख्याल रखना होता है कि ये जो ट्रांजिस्टर की 3 पिन्स हैं ये यहाँ आपके हीट सिंकर के साथ अटैच ना हो रही हैं। तो यहाँ पर मेरी जो पिन है वो थोड़ी सी मुझे शक हो रहा है कि यहाँ पर थोड़ी सी साथ अटैच हो रही है, तो मैं सिंपली यहाँ इसके साथ इसको थोड़ा सा ऊपर कर दूँगा। इस चीज़ का आपने ख़ास ख्याल रखना होता है, क्योंकि अगर कोई भी पिन यहाँ हीट सिंकर के साथ अटैच होगी तो हमारा सर्किट शॉर्ट हो जाएगा। अब मैं अपने ट्रांजिस्टर को किट में लगा लेता हूँ और यहाँ किट के ऊपर आप देख सकते हैं ये निशान सिंबल बना हुआ है ट्रांजिस्टर का। तो ट्रांजिस्टर को ऐसे सीधा ही लगाना होता है। अगर आप ट्रांजिस्टर को भी इस तरह लगा देंगे, बेस कलेक्टर और एमीटर का ख्याल नहीं रखेंगे, तो ट्रांजिस्टर ठीक तरीके से काम नहीं करेगा। बेस कलेक्टर और एमीटर को सिंबल के साथ मैच करते हुए आपने इसके अंदर सोल्ड करना होता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ आप देख सकते हैं कि जो प्रिंट बीच में से मिस था उसको मैंने अपनी सोल्डिंग वायर के ज़रिए कवर कर लिया और मैंने अपने ट्रांजिस्टर को इस किट में सोल्ड कर दिया। अब हमने क्या करना है कि जो इसके अंदर ख़राब कैपेसिटर्स हैं उनको रिप्लेस कर देना। तो यहाँ पर ये 2 कैपेसिटर सोल्ड होंगे, एक तो ख़राब है, इसको मैं निकाल दूंगा और यहाँ पर दूसरा कैपेसिटर सोल्ड होगा और ये जो ख़राब कैपेसिटर है इसको मैं रिप्लेस कर दूंगा। तो यहाँ पर मैं जो कैपेसिटर यूज़ करूँगा वो 35 वोल्ट 1000 UF का होगा। या मेन सप्लाई में भी मैं यही यूज़ करूँगा और यहाँ पर इसकी जगह पर जो मैं कैपेसिटर यूज़ करूँगा वो भी 35 वोल्ट का यूज़ करूँगा। तो यहाँ किट के ऊपर साथ लिखा हुआ होता है, अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊँ तो यहाँ आप देख सकते हैं इधर साथ लिखा हुआ है 35 वोल्ट। तो अब मैं जल्दी से इन कैपेसिटर्स को रिप्लेस कर लेता हूँ। कैपेसिटर्स में आपने नेगेटिव और पॉजिटिव का ख्याल रखते हुए सोल्ड करना होता है। ये आप इस कैपेसिटर के ऊपर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक साइन होता है, इसको नेगेटिव का साइन बोलते हैं। तो जहाँ पर नेगेटिव है वहाँ पर आपने नेगेटिव की साइड को सोल्ड करना होता है और जहाँ पर पॉजिटिव है वहाँ पर आपने कैपेसिटर की पॉजिटिव को। नेगेटिव और पॉजिटिव का यहाँ पर ख़ास ख्याल रखना होता है। अगर आप उल्टे कनेक्शन कर देंगे तो एम्पलीफायर सम टाइम लीड देता है, सम टाइम ऑन नहीं होता और सम टाइम लगाते ही कैपेसिटर फूल जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हैं कि जो ख़राब कैपेसिटर उनको मैंने निकाल दिया और यहाँ पर हमारी किट जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। और अब इसके अंदर कोई भी कंपोनेंट मिस नहीं है और सारे ट्रांजिस्टर भी ओके हैं, कैपेसिटर्स भी मैंने चेंज कर लिए हैं और रजिस्टर और डायोड तो हमारे है ही ठीक है। तो अब इस किट को क्लीन कर लेते हैं। ये क्लीनर होता है जिसको MBC बोलते हैं, मदरबोर्ड क्लीनर। ये आपको मार्केट में ईजिली मिल सकता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप थिनर से भी किट को साफ़ कर लें। तो फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हैं कि मैंने अपनी किट को क्लीन भी कर लिया है और अब हम इस किट को चलाकर टेस्ट करेंगे कि ये ठीक हुई है या नहीं हुई। तो सबसे
3 स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करते हुए आप किसी भी एम्पलीफायर किट को इजीली ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपने ये 2 मेन ट्रांजिस्टर जो होते हैं इनको अपने मल्टीमीटर की मदद से टेस्ट करना होता है। उसके बाद ये जो छोटे ट्रांजिस्टर्स वगैरह लगे होते हैं इनको टेस्ट करना होता है। तीसरे नंबर पर जो होते हैं ये हमारे कैपेसिटर्स फूल जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा एम्पलीफायर काम नहीं करता। और ये तीनों स्टेप्स को फॉलो करते हुए आप किसी भी एम्पलीफायर किट को इजीली रिपेयर कर सकते हैं। इसके अलावा इनके अंदर कोई भी ऐसा फॉल्ट नहीं होता, सिर्फ ट्रांजिस्टर ख़राब होगा या कैपेसिटर फूले हुए होंगे या कोई भी जिनर डायोड या डायोड ख़राब होगा। तो इनको आप मल्टीमीटर की मदद से इजीली टेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको ये कंपोनेंट टेस्टिंग नहीं आती तो मैंने अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में 2 लिंक दे दिए हैं। उन वीडियोस को देखकर आप ट्रांजिस्टर टेस्टिंग भी सीख सकते हैं और डायोड को कैसे टेस्ट करना है ये भी इजीली सीख सकते हैं। और कैपेसिटर का मैंने आपको बता दिया कि जो कैपेसिटर ख़राब होगा वो आपको ऐसा फूला हुआ नज़र आ जाएगा। तो चलिए आप इस एम्पलीफायर किट को टेस्ट करके देखते हैं कि ये कैसे काम करती है। तो इसको ऑन करने के लिए यहाँ पर इसके सिंपल से कनेक्शन है। यहाँ आप इस किट के ऊपर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है AC। अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो यहाँ आप देख सकते हैं ये इसकी AC इनपुट है, सेंटर वाली ग्राउंड होती है और ये लेफ्ट राइट 25/25 का यहाँ पर ट्रांसफार्मर कनेक्ट होता है। और ये मोनो एम्पलीफायर किट है जिसकी वजह से सिर्फ इसके साथ एक स्पीकर चलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं SP लिखा हुआ है, तो यहाँ पर मैं अपने स्पीकर की वायर को सोल्ड करूँगा। और ये इसकी ऑडियो इनपुट है, एक ग्राउंड होती है और एक इनपुट की होती है। तो यहाँ पर मैं ऑडियो इनपुट करूँगा, यहाँ पर स्पीकर को कनेक्ट करूँगा और यहाँ पर मैं सिंपली अपने ट्रांसफार्मर को कनेक्ट करूँगा। तो मेरे पास जो ट्रांसफार्मर है यहाँ पर 4 एम्पेयर का ट्रांसफार्मर है, ये आप देख सकते हैं 4 एम्पेयर का ये ट्रांसफार्मर है 25/25 AC वोल्ट का। तो अब जल्दी से मैं इसके कनेक्शन कर लेता हूँ और इस एम्पलीफायर को टेस्ट करके देखते हैं। तो यहाँ मेरे पास एक 8 इंच का स्पीकर है, ये मेरे स्पीकर की वायर है, मैं इसको यहाँ स्पीकर के कनेक्शन के साथ अटैच कर दूँगा। तो फ्रेंड्स हमारे कनेक्शन जो है कंप्लीट हो चुके हैं। अब मैं इस सर्किट को पहले अपने सीरीज़ कनेक्शन के अंदर अटैच करूँगा। सीरीज़ के अंदर मैं अपने ट्रांसफार्मर की वायर को अटैच करूँगा। 220 वोल्ट जो अभी इसको सप्लाई देनी है वो मैं सीरीज़ के ज़रिए दूँगा। तो अगर मेरा सर्किट शॉर्ट हुआ तो सीरीज़ बल्ब ग्लो हो जाएगा और मुझे पता चल जाएगा कि हमारी जो किट है वो ठीक नहीं है। और अगर ये सर्किट ठीक हो चुका है तो हमारा सर्किट ऑन हो जाएगा। तो ये मेरे पास सीरीज़ वायर है जिसके ज़रिए मैं अपने ट्रांसफार्मर को ऑन करूँगा। तो ये ट्रांसफार्मर की 220 वोल्ट इनपुट है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमारे स्पीकर में हमिंग आ रही है और ये हमारा एम्पलीफायर ठीक काम कर रहा है। तो अब मैं इसको अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट करता हूँ और साउंड टेस्ट भी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स अब जो आप साउंड सुनेंगे वो इस किट की साउंड है। ये आप देख सकते हैं कि इसी किट की साउंड है। तो अभी मैं अपने एम्पलीफायर किट को डायरेक्ट 220 के साथ अटैच करता हूँ। अभी मैंने इस सर्किट को सीरीज़ में चलाया था क्योंकि अगर सर्किट शॉर्ट होता तो मुझे कंफर्म हो जाता कि अभी सर्किट ठीक नहीं है। तो सीरीज़ में टेस्ट करने के बाद अब मैं इसको डायरेक्ट 220 के ऊपर ऑपरेट करने लगा हूँ। तो मैंने अपने सर्किट को डायरेक्ट 220 वोल्ट के ऊपर ऑपरेट कर दिया। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जो हमारी किट है वो बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रही है और ये कंप्लीट मुकम्मल तौर पर ये रिपेयर हो चुकी है। अब आप इसके ऊपर देख सकते हैं कि इसका कोई भी कैपेसिटर फूला नहीं है। सम टाइम क्या होता है कि किट के अंदर जो कैपेसिटर होते हैं वो कम वैल्यू के लगा दिए जाते हैं, जिसकी वजह से जब हम दोबारा किट को ऑन करते हैं तो वो कैपेसिटर साथ ही फूल जाते हैं। तो 25/25 का अगर ट्रांसफार्मर हो तो मिनिमम कैपेसिटर 35 वोल्ट का यूज़ करना चाहिए, तो आपका कैपेसिटर कभी ख़राब नहीं होगा। तो आई होप कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। सिंपल से स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करते हुए आप इजीली
किसी भी एम्पलीफायर किट को रिपेयर कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा ये वाले जो 2 मेन ट्रांजिस्टर्स होते हैं, अगर स्टीरियो एम्पलीफायर होगा तो 4 ट्रांजिस्टर लगे होंगे। जो मेन ट्रांजिस्टर होते हैं सबसे ज़्यादा यही जलते हैं। तो सबसे पहले आपने मेन ट्रांजिस्टर्स को चेक करना होता है। दूसरे नंबर पर आपने जो छोटे ट्रांजिस्टर्स होते हैं इनको चेक करना होता है। और अगर कैपेसिटर्स ख़राब होंगे वो आपको फूले हुए नज़र आ जाएंगे, और रजिस्टर अगर ख़राब होगी वो आपको बर्न हुई भी नज़र आ जाएगी। और ज़ेनर डायोड को आपने मल्टीमीटर की मदद से टेस्ट कर लेना है। सिंपल से स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करते हुए आप किसी भी एम्पलीफायर किट को ईजिली रिपेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हैं कि हमारी जो एम्पलीफायर किट है, ये जो मेरे पास ख़राब किट थी, ये अब मुकम्मल तौर पर ठीक कर हो चुकी है और ये इस्तेमाल के काबिल भी हो चुकी है। और मैंने इसको आपको चला कर भी दिखा दिया। तो इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करते हुए आप किसी भी एम्पलीफायर किट को ठीक कर सकते हैं। एक चीज़ आपने और देखने वाली होती है कि ये जो पुरानी किट्स होती हैं इनमें सम टाइम क्या होता है कि जो हमारे ट्रैक्स होते हैं ये मिस हो जाते हैं। तो कोई भी ट्रैक अगर मिस हो तो वहाँ पर आप जंपर भी यूज़ कर सकते हैं, और अगर नज़दीक तरीन हो तो आप अपनी सोल्डिंग वायर के ज़रिए भी इसको कवर कर सकते हैं। तो सिंपल से स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करते हुए किसी भी एम्पलीफायर किट को इजीली ठीक किया जा सकता है। तो आई होप कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और साथ ही के बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब मैं नई वीडियोस अपलोड करूं तो उनका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इंशाल्लाह आने वाली नेक्स्ट वीडियोस में हम और हैवी एम्पलीफायर भी बनाना सीखेंगे। किसी भी किट को अपग्रेड कैसे करते हैं ज़्यादा ट्रांजिस्टर लगा के, ये सारी बातें मैं अपनी आने वाली वीडियोस में डिस्कस करूँगा।